अरे दोस्तों, आज हमें गाड़ी लेकर अपने दोस्त की शादी में जाना है, लेकिन यह लोग हमें जान नहीं दे रहे हैं। मेसी, रोनाल्डो, नेमार, ये सभी लोग हमारी गाड़ी के आगे खड़े हुए हैं। लगता है अब की बार हमारी गाड़ी निकल जाएगी इनके ऊपर से, लेकिन उसे देखने से पहले बड़े बड़े सेलिब्रिटी को सभी लोग लाइक करते हैं। आज देखते हैं वहां के लिए कौन कौन लाइक करके और चैनल सब्सक्राइब करके कमेंट में यह वाला इमोजी सेंड करता है। अरे दोस्तों, हमारी गाड़ी तो निकल गई,